हरम शरीफ में तूफ़ानी बारिश के दौरान ये मनाजिर आप देख रहे हैं और इतनी ज़्यादा तेज़ बारिश, हवा के जो पंखे थे, पंखों में से एक पंखा ये देखें टूट चुका, टूट कर नीचे गिर चुका, और लाइट का जो खंभा है देखें किस तरीके से हिल रहा है। तेज़ हवा, तेज़ बारिश, तूफ़ानी बारिश से लोग उड़ गए, एक दूसरे को पकड़ने की कोशिश की, बहुत ज़्यादा तूफ़ानी बारिश आई। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह ताला अपनी रहमत की बारिश नसीब फरमाए। अल्लाह ताला रहमत करें मक्का मुकर्रमा पे, मक्का मुकर्रमा के लोगों पे, सब पे, पूरी दुनिया पे। आमीन सुम्मा आमीन। ये देखें लोग किस तरीके से उड़ रहे हैं।